मैडम अपना ड्रेस खोले बिना डांस ही नहीं करती। लेकिन जो भी हो मैडम, आपका पिछवाड़ा बहुत ही हॉट है। यही नहीं, अभी और सुनिए। ये दोनों मैडम अपना डांस स्टेप भूल जाती हैं और अब ये जो करने वाली हैं जो खुद ही देख लो। नहीं बहन, जो स्टेप भूल गई तो पिछवाड़ा हिला दोगी, चूतिया समझा है क्या?